हज़बिल्लाह मिन शैतान जी, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। वेलकम नाज़रीन, आज मेरी आज टीवी के प्लेटफॉर्म से इस वक्त हम बैठे हुए हैं अल मुस्तफा मॉडर्न सेकेंडरी पब्लिक स्कूल शाही बाज़ार जेकाबाद में। आज यहाँ पे बच्चों का कुछ कंपटीशन होने जा रहा है जिसमें बॉयज़ वर्सेस गर्ल्स, और इस वक्त मेरे साथ मेज़बानी में मेरे साथ हैं सनिया कुमारी, जो कि मेरे स्कूल की एक ब्रिलियंट स्टूडेंट रह चुकी है, और ख़ास बात एक आज के दौर में शागिर्दों के लिए एक ज़िंदा मिसाल है ये बच्ची। वो ये कि इस बच्ची ने इस स्कूल से अल मुस्तफा मॉडर्न सेकेंडरी पब्लिक स्कूल से मेट्रिक का एग्ज़ाम पास किया। भी 5 सालों में इस बच्ची ने एक दिन भी गैर हाजिर नहीं रही, मुसलसल आती रही, और ये एजाज़ मैं समझता हूँ कि शायद वर्ल्ड में इस वक्त किसी के पास ना हो। तो मेरे साथ हैं, तो बच्चों तैयारी है, हम स्टार्ट करें। चलो शुरुआत बॉय से करते हैं। कुछ रूल्स और रेगुलेशन मेंटेन करने पड़ते हैं, उसमें हम आपसे सवाल पूछेंगे जिसका जवाब आप लोगों ने सोच समझ के देना है। दो आवाज़ें जब निकले तो आप लोगों का सवाल का दिया हुआ जवाब गलत करार दिया जाएगा, ठीक है? पूछें भाई, ठीक है बेटा, स्टार्ट करें। What was the father's name of Rashid Minhas? His father's name was Muhammad Minhas. Wrong answer. Majid Minhas. Second question. In which language was Sir Syed Ahmed Khan? He was expert in Persian, Arabic, and Urdu. Answer is right. When Fatima Jinnah closed the clinic and why? She was closed the clinic in 1929. After the death of Qaeda, I was forgotten by for looking after her. Answer is right. How many siblings had Fatima Jinnah? She had 6 siblings: Muhammad Ali, Ahmad Ali, Bandi Ali, Rehmat Ali, Mari Manshari. Answer is right. What was the Fatima Jinnah by profession? She was dentist by profession. Answer is right. What was the mother's name of Fatima Jinnah? His mother's name was Mithi. Her mother Mithi Bai. Answer is right. What was the father's name of Fatima Jinnah? Janab. Answer is right. When and where Lalak John was born and died? He was born on 1 April 1967 AD. Answer is right. What was the first Prime Minister name of Pakistan? First of all, Lakhat Ali Khan was Lakhat Ali Khan from 1947. Answer is right. What is the meritorious work of Chaudhry Rehmat Ali? Meritorious work or selection name. Answer is right. What was the branch of Colonel Sher Khan? His branch was Pakistan Army. Answer is right. Which award was given to Major Rana Shabir Sharif? He was given the award of Nishan Haider, Sitara Jurat, and Sword of Honor. Answer is right. How many brothers and sisters had Qaid-e Azam Muhammad Ali Jinnah? He had 3 brothers and 3 sisters. Answer is right. When Qaid-e Azam Muhammad Ali Jinnah was born and died? Qaid-e Azam was born on 25 December 1876 AD and died on 11 September 1948. Answer is right. You completed your first round. Now we are turning to the girls team. Are you ready, beta? May I ask the questions? Sure. Very nice. Think before answer. What was the rank of Muhammad Hussain Janjua? Answer is right. What was the father's name of Chaudhry Rehmat Ali? His father's name was Shah Muhammad. Answer is right. Which disease caused death to Allama Iqbal? Throat illness. Answer is right. Who was the Arabic teacher of Allama Iqbal? Sayyid Mir Hassan. Answer is right. When Allama Iqbal was admitted in a mosque? At the age of 4 years, Allama Iqbal was admitted to recite the Holy Quran. Recite the Holy Quran. Answer is right. What was the mother's name of Allama Iqbal? His mother's name was Imam Bibi. Answer is right.
What was the father's name of Allama Iqbal? Father's name was Sheikh Muhammad. Answer is right. Who are grandparents of Allama Iqbal by religion? The grandparents of Allama Iqbal, Kashmiri bandits, Brahmin Supreme Land from Kashmir. Question is right. How many children had Qaidi Azam Muhammad Ali Jinnah? He had only one daughter, Jinnah from Uttar. Right. What was Qaidi Azam Muhammad Ali Jinnah by profession? Qaidi Azam was lawyer and politician. Answer is right. How long Qaidi Azam remained in All India Muslim League Congress? Since 1906 to 1912. Answer is right. Where Qaidi Azam studied the study of barrister? Studied the study of barrister in Bombay. Answer is right. What was the father's name of Sir Syed Ahmad Khan? Answer is right. Who are the wives of Qaidi Azam? Ratan Bhai and Dimi Bhai. Ratan Bhai and Dimi Bhai. First round we have completed. Are you ready, beta? Yes, sir. May I ask your questions? Yes, sir. Very nice. What was the service branch of Lalik Jan? He is the service branch of Fatima Pakistan. Answer is right. When Fatima Jinnah was born and died? She was born on 31 July 1893 and died on 9 July 1967 AD in Bhurid in Karachi. Answer is right. Which sports Sir Syed Ahmad Khan used to like? He used to like swimming. Answer is right. Which award was given to Raja Abdulaziz Bhatti? He was given to Nishane Dar Sawar. Answer is right. What was the mother's name of Sir Syed Ahmad Khan? His mother name was Rashida. Answer is wrong. How many children had Sir Syed Ahmad Khan? He had three. Double wise. Your answer is wrong now. What was the wife name of Sir Syed Ahmad Khan? His wife name was Parsa. Answer is right. Who was the paternal grandfather of Sir Syed Ahmad Khan? His paternal grandfather name was Khwaja Farid. Answer is right. What was the rank of Rashid bin Haas? Pilot officer. Answer is right. Now, I request to Sinia Kumari to ask the questions from girl side in loud voice. What was the rank of Lalak Jan? He was Havaldar. Right. When Darshan was born and died? He was born on 17 February 1950 in Karachi and died on 20 August 1971 in Chester. Answer is right. What was Rashid bin Haas? And he was a pilot in the Pakistan Air Force. He became a pilot on 13th March 1971 AD. Answer is right. From where did Rashid bin Haas got early education? He got early education on estimate Cambridge School of Economics. Answer is right. Where Sir Syed Ahmad Khan married with Parsa Begum? He married Parsa Begum in 1896. What was the age of Sir Syed Ahmad Khan at the time of death? He was 18 years old. Answer is right. Which award was given to Sir Syed Ahmad Khan? He was expected in person. Wrong. Answer is wrong. Completed. Now, it's last round to you. Are you ready, beta? Who was the first president of Pakistan? Sikandar Mirza from 1956 to 1958. Got it right. Who was the first executive of Pakistan? Janab Dr. Musharraf. Answer is right. Who was the first governor of Punjab? Sir Robert Frasmadi from 1947 to 1949. Answer is right. What was the title of Qaidi Azam? Baba Ekam, the father of nation. Answer is right. Who was the first governor of Balochistan? L.J. Radu Sen from 1947 to 1949. Question is wrong. L.J. Riaz Hussain from 1970 to 1971. No, beta, it's your turn to ask from girls. Yes, sir. Can you start? What was the background of Qaidi Azam? Qaidi Azam family was Gujarati culture. She has my background, but in early life, Qaidi Azam
What did Chaudhry Rehmat Ali say for the Muslim? Chaudhry Rehmat Ali has said there should be separate state for Muslim in subcontinent. His suggestion was expect Dr. Allama Iqbal and Qaidi Azam. Answer is right. Answer is right. For how long Qaidi Azam served for our Muslim League? Qaidi Azam served for India Muslim League from 1913 to the graduation of Pakistan on 14 August 1947. Where Sir Syed Ahmed Khan was born and died? He was born on 1798 in Mumbai and died on 22 March 1898. Answer is right. What was the third branch of Raja Abdulaziz Bhatti? What was the service branch of Raja Abdulaziz Bhatti? One. What was the service branch of Raja Abdulaziz Bhatti? The service branch of Pakistan Army. Answer is right. I think one question is remaining. Chhe taanke puchhna hai. Aapko chhe puchhne the. Tum five dena. Ah, sahi. Ek aur minute. Ek aur puchhna hai. Last and final question. Which award was given to Lalit Jain? Which award was given to Lalit Jain? He was given Nishan-e-Haider. Right. MashaAllah, bahut behtareen muqabla. Clapping for yourself. MashaAllah, dono teamon ne bahut achhi mehnat ki. Muqabla bahut acha raha aap dono ka. Par ye sabit ho gaya hai ki hamari bachiyan as compared to hame ladkon se zyada mehnat karti hain. और आज का मुकाबला तो ये डेफिनेटली जीत गई हैं. आप दोस्तों से जो है हम लोगों ने 30-30 सवाल पूछे, जिसमें बॉयज़ ने 4 सवालों के जवाब गलत दिए और गर्ल्स ने सिर्फ 1 सवाल का जवाब गलत दिया. सो आज के इस मुकाबले के जो विनर हैं वो हमारे गर्ल्स टीम हैं. बेटा आप लोगों को बहुत मुबारक हो. मेहनत कामयाबी की कुंजी है. हर हार के बाद एक जीत होती है. अगर इस बार हार तो अगले बार जीत जाओगे, लेकिन एक चीज़ तो आप लोग जीत गए, दैट इज़ एजुकेशन. आप लोगों ने जो मालूमात हासिल की इस मुकाबले से, मैं समझता हूँ शायद इतनी मालूमात आपको सब्जेक्ट्स में ना मिली हो जो मालूमात आप लोगों को इस मुकाबले में मिली है. क्या मेरी बात ये सही है? हम ट्रॉफी तो हार गए लेकिन इलम तो जीत गए. तो मेहनत करते हैं कि आगे इंशाल्लाह इलम के साथ तालीम के साथ आप लोग ट्रॉफीज भी जीतेंगे. और इस प्रोग्राम में हम शुक्रगुजार हैं हमारे धूम टीवी के दोस्त हैं, अपने दोस्त सबकी आवाज़ अली गुल मंजू साहब और हमारे बहुत मोहसिन दोस्त सर जाहिद अली मंगरू साहब, चेयरमैन रॉयल कॉलेज ऑफ साइंस और रिपोर्टर ऑफ पाकिस्तान टेलीविज़न. और दूसरे दोस्त हमारे इस प्रोग्राम के जो कैमरा मैन हैं और एडिटर हैं जावेद अहमद लाशारी और आमिर अली सोलंगी साहब. और सबसे ज़्यादा बात हमारी बेटी, हमारी छोटी बहन, हमारी बच्ची स्कूल की सनिया कुमारी, जिन्होंने हमारे स्कूल में रहकर तालीम की एक मिसाल कायम की. न सिर्फ तालीम की एक मिसाल बल्कि अदब अखलाक और फरमाबरदारी का भी एक मॉडल रही है. और तालीम के मैदान में भी इन्होंने हमेशा पोजीशन हासिल की है, फर्स्ट और सेकंड. तो हम गुजारिश करेंगे अपने मोहसिन दोस्त हमारे स्कूल की फील्ड के रॉयल कॉलेज के चेयरमैन साहब मोहतरम जनाब जाहिद अली मंगरेव साहब को कि वो आएँ और ज्वाइन करें और हमारे इन बच्चियों को जिन्होंने आज का ये मुकाबला जीता है उन्हें अपने दस्तबद इनाम फराम करें. और इस वक्त हमारे साथ एक खुश नसीब वालिद भी मौजूद हैं जो हमारी इस बच्ची के वाले साहब हैं मोहतरम जनाब दिलीप कुमार साहब. आज उसका सीना मैं समझो फ़ख्र से चौड़ा हो गया होगा कि आज इनकी बच्ची ने ऐसे एजाज़ से नवाजा जाएगा जो शायद जैकाबाद की तारीख में किसी ने वो मकाम हासिल किया हो. जो 5 सालों में एक दिन भी गैर हाजिर ना रहे के एक रिकॉर्ड कायम किया है. सो आप दोस्तों को गुजारिश करूँगा कि हमारे मोहतरम दोस्त चेयरमैन रॉयल कॉलेज साइंस जाहिद अली साहब के लिए क्लैपिंग करें, वो हमें ज्वाइन करें इनाम करिए. और दोस्तों
बड़े फखर से आज मैं अपनी बच्ची को वो इनाम देने जा रहा हूँ। और ये बच्ची जिन्होंने इतना अरसा हमारे स्कूल में गुजारा और हर बार मेडल्स शील्ड्स वसूल करती रही, लेकिन आज जो ये ट्रॉफी हमारे स्कूल से लेके जा रही है, ये इसकी ज़िंदगी की सबसे अहम तरीन ट्रॉफी होगी। मैं आप दोस्तों की तालियों में मैं अपनी बच्ची को ये तोहफा पेश करने जा रहा हूँ, जिन्होंने इतना अरसा हमारे स्कूल में रहकर कभी भी एक दिन भी गैर हाजिर नहीं रही और हर मैदान में इसने पोजीशन हासिल की। और ये अलमुस्तफा की तारीख की सबसे बड़ी ट्रॉफी वो भी ये लेके जा रही है। जोरदार आपको बेटा मुबारक हो। और मेरी दुआ है कि जिंदगी के जितने भी इनामात हैं हर कदम में अल्लाह तबारक व तआला आपको इस इनामत से नवाजता रहे। और मुबारकबाद पेश करता हूँ आपके वालिद मोहतरम को, जिन्होंने ये शायद सपना देखा था, आज ये संदेश का सपना भी पूरा हो गया हो गया। और इस हवाले से आप क्या कहना चाहती हैं? ये आपके फ्रेंड्स बैठे हुए हैं, आप वो सफ़र तय करके चली गई हैं, लेकिन ये आपके भाई और ये आपके बहनें ये इस सफ़र में हैं, आप इनमें क्या पैगाम देना चाहती हैं? और हमारे मुल्क पाकिस्तान में या जितने भी स्टूडेंट्स हैं उनके लिए आप क्या पैगाम देना चाहती हैं, वो भी हमारे नाज़रीन को पैगाम देना। अवार्ड की मैं हकदार नहीं हूँ, रियली आप दोनों हकदार हैं, मेरे बाप सर सिकंदर अली मान और मेरे दिलीप कुमार, ये हकदार है। मुझे तो इतनी हिम्मत भी नहीं है इसे हाथ हाथ में उठाने की, मेरी तो हिम्मत ये दोनों है। अपने स्कूल को अपने बहन भाई को क्या पैगाम देना चाहती हैं? सर पहले तो मैं ये कहना चाहूँगी कि मैंने ये इस मकाम पे हूँ वो भी आपकी आपकी वजह से, क्योंकि आपने रिसर्च से पढ़ाया है। और मेरे जो डिप्लोमा डॉक्टर मेरे पापा है जो मेरे मेरी हर ख्वाहिश पूरी करते हैं कि आज आज तक मैं इस मकाम पे हूँ, बिना मेरे पापा की दुआएं, मेरी मम्मा की दुआएं और ये मेरे सर की दुआ है कि मैं इस मकाम पे खड़ी हूँ। पहले तो यहाँ पे मुझे इस मकाम पे खड़ने की भी इतनी हिम्मत नहीं है, फिर भी मेरे बाबा है जो मेरी हर ख्वाहिश पूरी किए, हर ख्वाहिश मेरे बाबा मुझे इतना सपोर्ट करते हैं कि मैं इतना हैप्पी फील करती हूँ कि हर किसी को अल्लाह ऐसा बाप दे। मेरा बाबा, मैं इसका बेटा हूँ, मुझे भाई नहीं है, पापा मुझे ये समझे कि तुम बेटा भी तुम हो, इसलिए मैं कहूँगी अल्लाह किसी को बेटा नहीं दे, ऐसी ही बेटी दे दे। मैं अपने बाबा का बेटा हूँ, बेटी नहीं हूँ। लोग कहते ही नहीं बेटी तो बेटी है, नहीं बेटी बेटी नहीं है, बेटी भी बेटा हो सकती है, क्यों नहीं हो सकती है, क्यों क्यों नहीं होती सकती है? उसको हक नहीं मिले, उसको भी तो हक मिले ना, क्यों नहीं मिले? जैसे का बेटा किसी को बेटा है अपने बाप की इज्जत नहीं करता, फिर वो जो बाप रोते रहते है किसी का तो बाप बेटा शादी के बाद भाग जाता है। हम वो बेटियां हैं जो शादी के बाद बाद भी अपने बाबा की इज्जत करते हैं। मैं इस स्कूल में पढ़ी, 10 साल मुझे कंप्लीट हो गए इस स्कूल में, कि मैं मुझे तो एबीसीडी भी नहीं आती थी, वो भी सर ने सिखाई, कि मुझे अल्फाज भी नहीं आती थी वो भी सर ने सिखाई। आज तक मैं इस मकाम पे हूँ कि मैं आगे भी जाऊँगी, आगे भी डॉक्टरी की तैयारी कर रही हूँ, उसमें भी मेरे बाबा सपोर्ट कर रहे हैं, सर भी सपोर्ट कर रहे हैं, मेरी मम्मा भी सपोर्ट कर रहे हैं, मुझे सारे घर वाले सपोर्ट करते हैं। इसलिए मैं कहती हूँ कि हर लड़की आगे मकाम पे पहुँचे, क्यों लड़की नहीं पहुँचे, आगे मकाम पे पहुँचे वो भी बने, वो भी कुछ बने, क्यों लड़कियाँ सारा दिन घर पे बैठे जाए, वो भी एक मकाम हासिल करे, क्यों लड़कियों को इतने लड़कियों को भी वो पावर से जो लड़के को पावर से। मैंने यहाँ पे आके इतनी तालीम हासिल की, इतनी तालीम हासिल की जिसे मैं अपने प्राउड से कहती हूँ कि मुझे सर ने इतना अच्छा पढ़ाया, इतनी ईमानदारी से पढ़ाया कि मैंने हर एक फंक्शन को अटेंड किया। मैं स्कूल आई, मैंने 5 ईयर पूरा कंप्लीट किया, 5 ईयर्स में एक दिन भी छुट्टी नहीं थी, जिसी की शादी थी इतनी बरसात होती थी मैं भी फिर भी आती थी, क्योंकि मुझे अपने स्कूल पे प्राउड था कि मैं जाऊंगी, इतना मज़ा आता था स्कूल के बगैर। अब मैं स्कूल से निकल गई हूँ, इतना सेट फील करती हूँ खुद को, पता नहीं कैसी मेरी लाइफ स्पेंड हो रही है, फिर भी आगे जाऊँगी। सर वालों की दुआ है कि आगे किसी हॉस्टल के पहुँचूंगी, खुद में इतना इंसान को प्राउड हो, खुद में इंसान को हिम्मत हो।
थैंक यू सो मच जो इतना प्यारा अवार्ड मुझे मिला है कि इन आपके सामने मेरी इतनी इज्जत हुई है, मैं खुद को इतना अच्छा फील कर रही हूँ। हर किसी को ऐसी लड़की की लाइफ हो। के वालदे मोहतरम से भी पूछेंगे कि आज इसे कैसा फील हो रहा है कि जैसे सनिया कुमार ने कहा मैं इसकी बेटी में बेटा हूँ, तो सबकी हसरत होती कि बेटा हो और मेरा नाम रोशन करे, लाजमी नहीं कि बेटा ही नाम रोशन करे, बेटा क्यों नहीं कर सकती है। तो हम दिलीप कुमार से पूछेंगे कि आज ये क्या फील कर रहे हैं। सर मैं तो ऐसा फील कर रहा हूँ कि बस अल्लाह ताला की बस रहमत है, जैसे समझो बेटी, किसी को बेटी भी नहीं है, हमारे ऊपर अल्लाह की मेहरबानी है, दो बेटियाँ हैं, तो अल्लाह ताला करे बस सब जो है, बस ये सर सिकंदर साहब की जो है ये मेहरबानी है, जो पहली जमात से लेके ये और दसवीं जमात तक इसको लेकर आए, बस ये बस मैं और शब्दों में कुछ कहना नहीं चाहता, बस ये सब कुछ जो है बस सिलसिला ऐसा चलता रहे। ठीक है, अपनी बच्ची के बारे में और अपनी मेहनत के बारे में हमारे सीनियर शेख जायद अली मंजरों से भी न्यूज़ लेंगे कि वो क्या फील कर रहे हैं इस बच्ची को देख के। मुझे तो एक झटका लगाया कि इतने करियर में एक बच्ची देखे, बरसात, बारिश, मौसम, सर्दी, गर्मी, शादी, गमी, खुशी, यानी पूरी सोशल लाइफ छोड़ के, यानी इनका जो एम था ना, इन्होंने जो गोल बनाया था अपनी ज़िंदगी में उसको हासिल करने के लिए, ये बिल्कुल मेरे ख्याल में ये सिंसियर है अपने साथ, अपने पेरेंट्स के साथ, इसीलिए इन्होंने ये सारी मुश्किल को वो पार करके अपना डेस्टिनेशन जो उन्होंने मंजिल बनाई थी आज उसे अचीव कर दिया। और मेरी उम्मीद है, मैं दुआ करता हूँ कि इंशाल्लाह आगे जाकर इनका जो ख्वाब है डॉक्टर का, दुनिया की कोई ताकत इन्हें नहीं रोकी। देखें एक चींटी होती है, हम उसे देखते हैं, वो जब किसी चीज़ को हासिल करके चलती है, एक दीवार पर चढ़ती है, गिर जाती है, चढ़ती है, गिर जाती है, उसको बहुत सारी टेंशन, लेकिन उसके बावजूद आप देखें एक दिन वो ज़रूर टारगेट अचीव कर लेती है और वो उस दीवार पर या उस जगह पर उस मकाम पर पहुँच जाती है। अगर वो कर सकती तो हम क्यों नहीं कर सकते, अगर ये बच्ची कर सकती तो आप क्यों नहीं कर सकते। आप सबके लिए ये एक आइडियल होना चाहिए, आप इसका रोल मॉडल अपनाएं और इस रास्ते पे आप चलें। इंशाल्लाह ताला आप सब भी जो है, मेरे ख्याल में ये आपके लिए बहुत बड़ी बात है। बहुत ही कम बच्चे होंगे क्योंकि हमें नहीं पता, एक्चुअली हमने आज तक अपना विजन, अपना गोल, अपना वो सेट नहीं किया होता ना। देखिए आप कोई सा भी गोल बनाएं, मैं चाहता हूँ, मैं एक काम कर देता हूँ, हमेशा के एक बंदे ने एक ख्वाब देखा, उसने कहा कि मैं चांद पर जाऊँगा। ज़ाहरी तौर पे इट्स इम्पॉसिबल कि बंदा कैसे जाएगा, कैसे रास्ता तलाश करेगा, क्या खाने के लिए होगा, कौन सी सवारी होगी जो से वहाँ पहुँच जाएगी। मेरा आप सबसे सवाल है, क्या इंसान चांद पर पहुँचा नहीं पहुँचा? अगर इंसान चांद पर जा सकता है तो फिर कुछ भी कर सकता है, एवरीथिंग इज पॉसिबल, हम सबके लिए सब कुछ मुमकिन है, लेकिन आप में वो स्पिरिट होना चाहिए कुछ करने के लिए। अगर आप कुछ ठान लेना, दुनिया की कोई ताकत आपको नहीं रोक सकती। बेटा कॉन्ग्रेचुलेशंस, मैं बहुत खुश हुआ। और एक हमने प्रोग्राम शुरू किया था स्कॉलरशिप का, जो बच्चे हमारे स्कॉलरशिप का एग्ज़ाम पास करके तो उन्हें हम फ्री कोर्स और फ्री यूनिफॉर्म भी देंगे। कुछ बच्चों ने ये पास किया था एग्ज़ाम, उनको अवार्ड तो मिला था, लेकिन एक बच्चा रह गया था ओम कुमार, जिसे आज हम आप दोस्तों के सामने उसे कोर्स बतौर अवार्ड देंगे, जिन्होंने स्कॉलरशिप का एग्ज़ाम पास किया, जिस पर हमने तकरीबन 235 सवाल दिए थे। इस बच्चे ने 213 सवाल उसमें से सही हल किए, इनके सही जवाब दिए और अपना स्कॉलरशिप का एग्ज़ाम पास करके आज आप नाजिन के साथ उसे भी फ्री कोर्स का गिफ्ट दिया जाएगा। बदस्ते मुबारक सर जायद अली मंजरी साहब के स्वाद हैं। प्लान मेरी आज टीवी के प्लेटफॉर्म से स्टार्टिंग हमने अपने शहर जगाबाद से की है। मैं समझता हूँ कि हमारा इनिशियली वर्क है, इसमें कमियों में होती रहेंगी, गलतियाँ भी होंगी और इन गलतियों को हम इंशाल्लाह आगे इम्प्रूव करते रहेंगे। हमने एक सिलसिला शुरू किया तालीम के मैदान में, एजुकेशन इनके नाम से, जिसमें हम
सेम स्कूल से हैं और उन सब में जाके ऐसे प्रोग्राम अरेंज करेंगे जिससे हमारे बच्चों में जो हौसला डेवलप होगा और न सिर्फ हौसला डेवलप होगा बल्कि हमारी एजुकेशन कोविड की वजह से काफ़ी हद तक पीछे रह चुकी है। मैं समझता हूँ कि हमारे इस कदम से वो भी ग्रोथ करेगी। आप दोस्तों का शुक्रिया, सपोर्ट चाहिए और इंशाल्लाह हम नेक्स्ट स्कूल में नेक्स्ट प्रोग्राम के साथ नेक्स्ट संडे को आप दोस्तों से मिलेंगे। मेज़बान सिकंदर अली महार और मेरे दोस्त जावेद अहमद आशारी और आमिर अली सोलंकी को इजाज़त दें और मैं बहुत मशहूर हूँ अपने दोस्तों का साईं जायद अली मंगरो साहब और दिलीप कुमार और बकरिया गोल्डन गर्ल सनिया कुमारी का जो यहाँ पे आए और हमारे दोस्त हैं अली गुल मंजू साहब, उसका भी मैं शुक्रगुजार हूँ जो सबकी आवाज़ के प्लेटफॉर्म से हमें खबरें जान देने आए। हम उसका भी शुक्रगुजार हैं। थैंक यू। Gracias.